Hello friends, today I'll be doing tutorial for all the chords used in the C major scale. किसी भी major scale में we use four basic chords, three major chord and one minor chord. आज हम बात करेंगे all the chords used in the C major scale. मैंने major and minor chord and also rhythm pattern के ऊपर complete guitar tutorial किया है, link can be found in the description below. कई chords ऐसे होते हैं जिसको आप कई तरीके से hold कर सकते हैं. I'll be showing you those variations for all the chords used in the C major scale. I'm sure ये tutorial beginner guitarist के लिए काफ़ी अच्छा होगा. मैं आपसे request करता हूँ, please subscribe करें, like करें, share करें and also press the bell icon to get the latest update. All right, let's get started with the tutorial. Okay, so chord tutorial करने से पहले मैं आपको strings, frets, finger and notes के बारे में बता देता हूँ. So when I say first finger, so it's basically index finger is the first finger, second finger, middle finger, third finger, ring finger, and the fourth finger is the pinky finger. When I say strings, the bottommost or the thinnest string is the first string, then you go up second string, third string, fourth, fifth, and the topmost or the thickest string is the sixth string. And when we talk about the frets, this one is the first fret, second fret, third fret, fourth, fifth, and so on. Okay, let's talk about the notes. So agar hum E note se shuru kar rahe hain, to E ke baad F, F ke baad F sharp, F sharp is also called G flat, then G, G sharp, which is also A flat, then A, A sharp, B, जिसको B flat भी बोलते हैं, then B, C, C sharp, जिसको D flat भी बोलते हैं, then D, D sharp is also called E flat, and then back to E. किसी भी major scale में जो chords use होता है, उसका एक basic formula होता है. So, यहाँ हम C major scale की बात कर रहे हैं, और जितने भी chords C major scale में use होते हैं, four basic chords, उनकी हम बात कर रहे हैं. So first let's look at all the notes starting with C. क्योंकि हम यहाँ C major scale की बात कर रहे हैं, तो हम शुरू करेंगे C note से, right? So C के बाद क्या आएगा? C sharp, then D, D sharp, E, F, F sharp, G, G sharp, A, A sharp, B, and then back to C. So for C major scale, the root note is C. So the first chord will be C major. ओके, जो सेकेंड कॉर्ड होगा वो बेसिकली रूट नोट के बाद जो फिफ्थ नोट है, तो रूट नोट हमारा क्या है? सी. और सी के बाद जो फिफ्थ नोट क्या है? सी शार्प, देन डी, डी शार्प, ई, एफ. एफ इज द फिफ्थ नोट. सो जो अगला जो कॉर्ड होगा सी मेजर स्केल में वो होगा एफ मेजर. ओके, जो थर्ड कॉर्ड होगा वो रूट नोट प्लस सेवेंथ. रूट नोट के बाद जो सेवेंथ नोट है वो हमारा हो जाएगा तीसरा कॉर्ड सी मेजर स्केल का. सो सी के बाद जो सेवेंथ नोट कौन सा है? सी शार्प, डी, डी शार्प, ई, एफ, एफ शार्प, जी. जी इज द सेवेंथ नोट. सो जो नेक्स्ट कॉर्ड होगा जी मेजर. ओके, और जो फोर्थ कॉर्ड होगा वो बेसिकली रूट नोट के बाद जो नाइन्थ नोट है. सो रूट नोट हमारा है सी. नाइन्थ नोट कौन सा है? सी शार्प, डी, डी शार्प, ई, एफ, एफ शार्प, जी, देन जी शार्प, ए. ए इज द नाइन्थ नोट आफ्टर द रूट नोट. सो जो नेक्स्ट कॉर्ड होगा वो हमारा हो जाएगा ए माइनर. सो तीन मेजर कॉर्ड हो गए सी, एफ, जी, एंड देन जो फोर्थ कॉर्ड है वो ए माइनर. सो हमारे जो चार कॉर्ड्स हो गए सी मेजर स्केल के लिए, सी मेजर, F major, G major, and then A minor. Okay, so अब हम C major कैसे पकड़ते हैं, चलिए देखते हैं. So C major जो open C major chord है और जिसको first position भी बोलते हैं, उसको पकड़ने का यह तरीका है. So यहाँ पर क्या कर रहे हैं? First finger on the first fret, second string, second finger on the second fret, fourth string, and the third finger on the third fret, fifth string. A हो गया, ये हमारा C मेजर इन द फर्स्ट पोजिशन या ओपन C मेजर कॉर्ड. ओके,
और जब भी हम कोई भी कॉर्ड प्ले कर रहे हैं तो मेक श्योर करें कि बिल्कुल जो है सारे स्ट्रिंग्स क्रिस्प एंड क्लियर हो। इस तरह का साउंड नहीं आना चाहिए, इस तरह का साउंड नहीं आना चाहिए, बिल्कुल क्रिस्प। ओके, सो ये हमारा सी मेजर इन द फर्स्ट पोजीशन। अगर सी मेजर अगर सेकंड पोजीशन में पकड़ना होगा तो उसका एक तरीका है यूं बेसिकली। सो फर्स्ट फिंगर ऑन द थर्ड फ्रेट फर्स्ट स्ट्रिंग, सेकंड फिंगर ऑन द फिफ्थ फ्रेट फोर्थ स्ट्रिंग, देन थर्ड फिंगर ऑन द फिफ्थ फ्रेट थर्ड स्ट्रिंग एंड फोर्थ फिंगर ऑन द फिफ्थ फ्रेट सेकेंड स्ट्रिंग। ये हमारा हो गया सी मेजर इन द सेकेंड पोजिशन। इसको पकड़ने का एक और भी तरीका है, वो क्या करेंगे, यहाँ थर्ड फिंगर को यूज करते हुए फिफ्थ फ्रेट पे हम प्रेस करेंगे सेकेंड थर्ड एंड फोर्थ स्ट्रिंग को एक साथ। ओके, सो ये भी हमारा सी मेजर है, पकड़ने का तरीका अलग है। ओके, सो जो नेक्स्ट कॉर्ड है वो एफ मेजर। सो एफ मेजर कैसे पकड़ते हैं, सो फर्स्ट फिंगर ऑन द फर्स्ट फ्रेट प्रेसिंग फर्स्ट एंड सेकंड स्ट्रिंग, सेकंड फिंगर ऑन द सेकंड फ्रेट थर्ड स्ट्रिंग, थर्ड फिंगर ऑन द थर्ड फ्रेट फिफ्थ स्ट्रिंग, बेसिकली थर्ड फिंगर ऑन द थर्ड फ्रेट फिफ्थ स्ट्रिंग एंड देन फोर्थ फिंगर ऑन द थर्ड फ्रेट फोर्थ स्ट्रिंग, यहाँ पे यूं। और इसमें आप थंब को भी ऐड कर सकते हैं, थंब को जो है फर्स्ट फ्रेट सिक्स्थ स्ट्रिंग से यूं दबा दिया। ओके, सो एक एक तरीका है, लेकिन ये थोड़ा बिट डिफरेंट है। जनरली जो लोग यूज करते हैं वो है बार कॉर्ड। सो बेसिकली यूं। ओके, सो यहाँ पे हमने क्या किया है, फर्स्ट फिंगर प्रेसिंग फर्स्ट सेकंड एंड सिक्स्थ स्ट्रिंग ऑन द फर्स्ट फ्रेट, बाकी के जो हैं नोट्स एंड फिंगर पोजिशन सेम रहेंगे। सो यूं हो गया, सो ये हो गया एफ मेजर इन बार कॉर्ड। इसमें एक और भी वेरिएशन है, जो ये तो हमारा फर्स्ट पोजीशन में, सेकंड पोजीशन में आप प्ले कर सकते हैं। उसमें क्या करेंगे, फर्स्ट फिंगर ऑन द फिफ्थ फ्रेट प्रेसिंग फर्स्ट एंड थर्ड स्ट्रिंग, सो बेसिकली यू। ओके, देन सेकंड फिंगर ऑन द सिक्स्थ फ्रेट प्रेसिंग सेकंड स्ट्रिंग। ओके, थर्ड फिंगर ऑन द सेवंथ फ्रेट प्रेसिंग फोर्थ स्ट्रिंग एंड द फोर्थ फिंगर ऑन द एट्थ फ्रेट प्रेसिंग फिफ्थ स्ट्रिंग, सो यूं हो जाएगा बेसिकली। थोड़ा सा बिट वियर्ड है बट सो ये भी एक तरीका है एफ मेजर कॉर्ड पकड़ने का इन सेकेंड पोजिशन। एक और इसमें वेरिएशन है, सो आप डी मेजर जानते होंगे, सो डी मेजर यहाँ एक पकड़ते हैं, अगर उसको आपने मूव किया देन ये डी शार्प हो जाएगा, उसके बाद मूव किया ई एंड देन एफ। सो आप डी मेजर अगर जिस तरह से पकड़ते हैं तो उसी को आप मूव करके डाउन द फ्रेट बोर्ड आप एफ मेजर भी पकड़ सकते हैं। तो यहाँ क्या हो गया, फर्स्ट फिंगर ऑन द फिफ्थ फ्रेट थर्ड स्ट्रिंग, सेकंड फिंगर ऑन द फिफ्थ फ्रेट फर्स्ट स्ट्रिंग एंड थर्ड फिंगर ऑन द सिक्स्थ फ्रेट सेकंड स्ट्रिंग। ये ओके, जो नेक्स्ट कॉर्ड है वो है जी मेजर। सो जी मेजर को अगर ओपन कॉर्ड या फर्स्ट पोजीशन में पकड़ने का एक तरीका है, फोर्थ फिंगर ऑन द थर्ड फ्रेट फर्स्ट स्ट्रिंग, थर्ड फिंगर ऑन द थर्ड फ्रेट सेकंड स्ट्रिंग एंड देन सेकंड फिंगर ऑन द थर्ड फ्रेट सिक्स्थ स्ट्रिंग एंड फर्स्ट फिंगर ऑन द सेकंड फ्रेट फिफ्थ स्ट्रिंग, यू। ये हो गया जी मेजर।
जी मेजर इन फर्स्ट पोजिशन पकड़ने का एक और भी तरीका है बेसिकली। सो उसमें आप क्या कर सकते हैं, तीन फिंगर, सेकेंड थर्ड एंड फोर्थ फिंगर का यूज़ करेंगे। फोर्थ फिंगर ऑन द थर्ड फ्रेट प्रेसिंग फर्स्ट स्ट्रिंग, देन थर्ड फिंगर ऑन द थर्ड फ्रेट सिक्स्थ स्ट्रिंग, एंड सेकेंड फिंगर ऑन द सेकेंड फ्रेट फिफ्थ स्ट्रिंग। सो ये हमारा हो गया जी मेजर इन द फर्स्ट पोजिशन। अगर जी मेजर इन द सेकेंड पोजिशन कैसे होल्ड करते हैं, सो मैंने बताया एफ मेजर, राइट। सो एफ मेजर पकड़ने का, होल्ड करने का एक ये तरीका है, आप एक फ्रेट नीचे जाएंगे, देन एफ शार्प एंड देन जी। ये हो गया जी मेजर इन द सेकेंड पोजिशन। अब इसमें आप बार भी यूज कर सकते हैं। जो एफ मेजर हमने बार कॉर्ड ऐसे पकड़ा था, राइट, वन फ्रेट डाउन एफ शार्प एंड देन उसके बाद जी मेजर, ओके। सो ये हो गया जी मेजर बार कॉर्ड। जो फोर्थ कॉर्ड है एंड द लास्ट कॉर्ड विच वी यूज इन द सी मेजर स्केल इज ए माइनर। सो ए माइनर फर्स्ट पोजिशन कैसे होल्ड करेंगे, फर्स्ट फिंगर ऑन द फर्स्ट फ्रेट सेकेंड स्ट्रिंग, सेकेंड फिंगर ऑन द सेकेंड फ्रेट फोर्थ स्ट्रिंग एंड देन थर्ड फिंगर ऑन द सेकेंड फ्रेट थर्ड स्ट्रिंग। A minor in the first position. If you have to play A minor in second position, then how we do that? So basically, first finger on fifth fret, pressing first, second, and third string. Okay, and then third finger on the seventh fret, fifth string, and then fourth finger on seventh fret, on fourth string. You. इसमें आप थंब भी यूज कर सकते हैं टू प्रेस द सिक्स्थ स्ट्रिंग। दिस इज वन ऑफ द वे। इसमें एक और भी वेरिएशन है जो बेसिकली बार कॉर्ड है ए माइनर। उसमें आपने क्या किया, फर्स्ट फिंगर को लिया और इसमें आप तो फर्स्ट सेकेंड थर्ड स्ट्रिंग को प्रेस कर ही रहे हैं, साथ में सिक्स्थ स्ट्रिंग को प्रेस करेंगे यूं। तो ये हो गया ए माइनर इन बार कॉर्ड। ऑलराइट, सो मैंने आपको क्या बताया, जस्ट अ रिकैप, सी मेजर इन फर्स्ट पोजिशन, देन सी मेजर इन द सेकेंड पोजिशन, देन एफ मेजर इन द फर्स्ट पोजिशन एंड देन एफ मेजर, जो डी डी पोजिशन, डी कॉर्ड पकड़ने का जो तरीका था, डी डी शार्प ई एफ, राइट। सो ए वी एफ मेजर है एंड देन यू ए वी एफ मेजर है इन द सेकेंड पोजिशन, देन जी मेजर इन द फर्स्ट पोजिशन, देन जी मेजर इन द सेकेंड पोजिशन, देन ए माइनर in the first position and then A minor in the second position. All right, so four chords, C, F, G and A minor, which we use in the C major scale. I hope you enjoyed this tutorial. Main agle tutorial mein we will do how to play 8 songs using only one chord, C major. Please subscribe, like, share. And don't forget to press the bell icon to get the latest update. All right, stay tuned. Thank you for watching.